الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله إذا أحب عبدا فيدعو جبريل فيقول إني أحب فلانا فأحبه فيحبه وينادي في السماء فيحبه الملائكة ويوضع له القبول في الأرض أو كما قال عليه الصلاة والسلام نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے میرے محترم بزرگوں بھائیوں اور دوستوں میرا اللہ ہم سے بہت محبت کرتا ہے بندے سے بہت پیار کرتا ہے اور جس کو یہ جاننا ہو کہ اللہ کتنی محبت کرتا ہے تو اس کے لیے کرائٹیریا یہ ہے کہ وہ دیکھے کہ میں اپنے رب سے کتنی بار محبت کرتا ہوں میں اپنے رب سے کتنی محبت کرتا ہوں دنیا میں جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو ہر وقت اس کی یاد دل میں رہتی ہے ہر وقت اس کی یاد دل میں رہتی ہے حتیٰ کہ وہ دکان پر ہے پھر بھی اس کی یاد کھانا کھا رہا ہے پھر بھی اس کی یاد ایک صاحب نے سوال کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کی یاد ہر وقت کی جائے تو آدمی کام بھی تو کرے کہ بس بیٹھ کر کے اللہ اللہ کرتا رہے تو اللہ والوں نے اس کو مثال سے سمجھایا ہے کہ فرض کرو کہ آپ کا کوئی بیٹا ہے اور وہ کہیں پڑھتا ہے اور ابھی صورتحال سچویشن جو ابھی کچھ دن پہلے ہوئی یوکرین کی آپ حضرات کو معلوم ہے کتنوں کے ایسے بچے ہیں جو وہاں پڑھتے تھے اور جب صورتحال اس قدر بگڑی تو اب یہ بتائیں کہ کھانا کھا رہے ہیں پہلی بات تو کھانا ہی نہیں کھلائے گا چاہے وہ کھانا کھائیں یا وہ آرام کریں ہر وقت دل کے اندر کس کی یاد آئیں میرا بچہ کس حال میں میری بیٹی کس حال میں ایسے جب اللہ سے محبت ہوتی ہے تو اللہ رب العزت کی یاد ہر وقت دل میں رہتی ہے آپ دکان پر ہیں پھر بھی اللہ کی یاد ہے جیسے بچے کی یاد ہر وقت دل میں رہتی ہے ایسے اللہ کی یاد ہوتی ہے تو اللہ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو کیا معاملہ ہوتا ہے میرے نبی نے ارشاد فرمایا ان اللہ اذا احب عبدا جب اللہ کسی سے محبت کرتے ہیں تو حضرت جبریل علیہ السلام کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں انی احب فلانا میں فلا بندے سے محبت کرتا ہوں لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرنے لگو جبریل علیہ السلام بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں اور پھر وہ آسمان میں آواز لگاتے ہیں کہ اے فرشتوں اللہ فلا بندے سے محبت کرتے ہیں لہذا سارے بندے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں اور پھر زمین کے اندر اس کے لیے قبولیت رکھ دی جاتی ہے اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ بلوں کی چیوٹیاں سمندر کی مچھلیاں درندے اور آسمان کے چرند و پرند یہ سارے کے سارے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں ایک مرتبہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ یوں ہی جا رہے تھے دیکھا کہ ایک شخص ہے شیر کے اوپر سوار ہے اور شیر کا کان پکڑ کر کے جس طرف کو چاہتا ہے موڑتا ہے شیخ سعدی تو دور کھڑے ہو گئے پہلے تو ڈر گئے قریب ہی نہیں جا رہے تھے سوچا کہ یہ انسان ہے یا کوئی اور مخلوق ہے تو پھر انہوں نے آواز دی کہا او سعدی کیا بات ہے کیوں ڈرتا ہے یہ تو اللہ کی مخلوق ہے یہ تو اللہ کی ایک مخلوق ہے
अल्लाह की सारी मखलूक तेरे ताबे हो सकती है बशर्ते कि तू अल्लाह का ताबेदार बन जाए। तू अज हुक्म दावर गर्दन न पेच कि गर्दन न पेचद अज हुक्म तू हैच। तू अल्लाह के हुक्म से सरताबी न कर, सारी मखलूक तेरे हुक्म से सरताबी नहीं करेगी, सारी मखलूक तेरी इताअत व फरमा बरदारी करेगी। हारून रशीद एक मरतबा जा रहे हैं, खलीफा हैं, वक्त के बादशाह हैं, हाथी पर सवार हैं। देखा रास्ते में कि कोई शख्स बैठा हुआ है, रोड के ऊपर बैठ कर के कुछ काम कर रहा है। हाथी को रोक दिया गया। कहा क्या मामला है? कहा हज़रत बहलोल बैठे हुए हैं, अल्लाह वाले थे बुज़ुर्ग, हज़रत बहलोल बैठे हुए हैं। कहा कि अच्छा अच्छा रुक जाओ। हाथी को बैठा दिया गया। हारून रशीद नीचे उतरे, अब पहुँचे, देखा क्या कर रहे हैं। देखा एक लकीर ऐसे कर रहे हैं, इस लकीर को इधर मिला रहे हैं, कुछ लकीरों को ऐसे कर रहे हैं। कहा कि भाई तू तो अल्लाह वाला आदमी है, जा किसी जगह जा कर के अल्लाह की इबादत कर, यहाँ रोड पर बाज़ार में तू कहाँ से आज नज़र आ गया। कहा कि बहुत अहम काम कर रहा हूँ, हट जाइए, बहुत अहम काम। कहा क्या काम कर रहा है, क्या काम कर रहा है? कहा कि खालिक की और मखलूक की सुलह करवा रहा हूँ, अल्लाह की और उसके बंदों की क्या करवा रहा हूँ, सुलह करवा रहा हूँ। मेरे भाइयों, कब तक घर में बैठे रहोगे? 11 महीने, एक महीना अभी तुमने अल्लाह के घर में दिया है, फिर वही हालात। कब तुम मान जाओ, अपने रब को मना लो, अल्लाह से लौ लगा लो, अल्लाह को मना लो। एक वक्त आने वाला है कि जब चाहोगे भी तो फिर उस वक्त तौबा कबूल नहीं होगी, तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाए। एक वक्त आने वाला है। कहा क्या हम क्या मामला हुआ, सुलह करवा रहे हो तो कहाँ तक बात पहुँची? हज़रत बहलोल ने कहा वो तो मानता है, ये नहीं मानते। अल्लाह तो कह रहा आ जा मेरे बंदे, मैं तुझे माफ़ कर दूँ, मेरे बंदे आ जा, लेकिन बंदा ही नहीं मानता है। उसको ही छुट्टी नहीं है, अल्लाह उसे बुला रहा है लेकिन उसके पास छुट्टी नहीं है। करा अल्लाह तो मान रहा है लेकिन बंदे नहीं मान रहे। कैसे सुलह, दोनों तरफ से सुलह होनी चाहिए ना। कहा ठीक है भाई। हारून रशीद आगे चले गए। एक दफ़ा ऐसे फिर गुजर रहे थे तो देखा कब्रिस्तान में हज़रत बहलोल बैठे हुए। यहाँ क्या कर रहे हैं? जाकर देखा वहाँ भी वही लकीर मिला रहे हैं, इधर की लकीर उधर मिला रहे हैं, उधर की इधर मिला रहे हैं। पूछा बहलोल उस दिन बाजार में आज कब्रिस्तान में खैरियत तो है? कहा बहुत अहम काम कर रहा हूँ। कहा क्या काम कर रहा है? कहा खालिक की और मखलूक की सुलह करा रहा हूँ। कहा बात कहाँ तक पहुँची? कहा उस दिन वो तो मानता था और ये नहीं मानते थे, आज ये तो मानते हैं लेकिन वो नहीं मानता है। जब कब्र में पहुँच गए हैं, मौत आ चुकी है, तब क्या कह रहे हैं? अल्लाह बस हम एकदम तैयार, हर तरीके से दुनिया में भेज दीजिए। अरे अब तो इम्तिहान ख़त्म हो चुका, अब तो रिज़ल्ट मिलना है। कोई बच्चा उसने पूरे साल पढ़ाई नहीं की, पूरे साल पढ़ाई उसने नहीं की, अब इम्तिहान आ गया है, अब इम्तिहान के अंदर उसका रिज़ल्ट मिलेगा, इम्तिहान जैसा देगा वैसा उसका रिज़ल्ट मिलेगा। अब जब रिज़ल्ट वाले दिन आया लेने के लिए तो देखा कि फेल। अब कह रहा मुझे एक हफ्ते का मौका दे दीजिए, एक घंटे का मौका दे दीजिए। अब क्यों मौका मिलेगा? अब तो अल्लाह नहीं मानता, अब हम मानते हैं। अल्लाह को मनाने का ये वक्त है, अल्लाह की तरफ से अभी दरवाज़ा खुला हुआ है, अल्लाह की तरफ से ऐलान होता है मेरे बंदे आ मुझे मना ले, अल्लाह तो मुझे दौड़ करके पकड़ता है। हदीस में आता है कि कोई बंदा अल्लाह की तरफ एक हाथ आता है, अल्लाह उसकी तरफ 10 हाथ आता है। कोई बंदा अल्लाह की तरफ चल कर आता है, अल्लाह उसकी तरफ दौड़ करके आता है। ये तशबीह है अल्लाह की रहमत किस तरीके से अपने बंदों की तरफ मुतवज्जे होती है। मेरे भाई, अभी रमज़ान का महीना था, हम सब माशाल्लाह नमाज़ें पढ़ रहे थे, यूँ रमज़ान ख़त्म हुआ लगता है कि मुसलमान ख़त्म हो। अपने रब को नहीं मनाना है, याद रखो वक्त आएगा कि फिर अल्लाह रूठ जाएगा, हम मनाना भी चाहेंगे अल्लाह राज़ी नहीं होगा। गर गरे के वक्त का ईमान मुतबर नहीं। जिस वक्त इंसान फरिश्तों को देख ले, जिस वक्त इंसान मौत के फरिश्तों को देख ले और उस वक्त इंसान चाहे कि मैं तौबा कर लूँ, उस वक्त की तौबा कबूल नहीं है।
फिरौन को मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़े मौजज़े दिखाए, अजदहा असा को फेंक करके अजदहा बनाया, यद बैज़ा, और फिर उसके बाद जादूगरों का मुकाबला हुआ। हर तरीक़े से फिरौन शिकस्त खाया, लेकिन उसने अल्लाह को नहीं माना। जब दरियाए नील में अल्लाह ने गर्क किया है और पानी उसके सर के ऊपर होने लगा है, तब उसने बड़ा लंबा कलमा पढ़ा, इन्नी आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन। दो लाइन का कलमा कुरान नकल कर रहा है, ये फिरौन का कलमा था। और उससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम क्या कह रहे थे, पढ़ ले फिरौन ला इलाहा इल्लल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह कामयाब हो जाएगा। नहीं पढ़ रहा था, क्योंकि अभी जवानी है, अभी तो नशा है। ऐसे हम लोगों को बड़ा नशा चढ़ा हुआ है, क्या भाई मान जाएंगे, अपने रब को मना लेंगे इंशाल्लाह, लेकिन मूड तो बदमाशी वाला नज़र आ रहा है, अल्लाह को मनाने का मूड नज़र नहीं आ रहा है। अल्लाह के वास्ते मान जाइए, अल्लाह के वास्ते अल्लाह को मना लीजिए। क्या कर लेंगे घर बैठे हुए, पांच वक्त जो अल्लाह जिसको अपने घर का मेहमान बनाता है, वो समझ लें कि वो बंदा सबसे ज़्यादा खुश नसीब है। और अल्लाह नहीं बुला रहा अपने घर में, अल्लाह के सामने रोएं कि अल्लाह तू हमसे क्यों नाराज़ है, अल्लाह क्यों हमसे नाराज़, क्यों रूठा हुआ है, कि अल्लाह तू अपने घर का मुझे मेहमान नहीं बना रहा। अल्लाह के सामने रोइए, गिड़गिड़ाइए, और यह छटाई का वक्त चल रहा है। याद रखें, 1000 में से एक आदमी होगा, ये अब जो दज्जाल का दौर आ रहा है, एक आदमी होगा कि जो हक पर कायम रहेगा, और बाकी अल्लाह 999 को छाट करके मुनाफिकीन में शुमार करेंगे, और दज्जाल की फौज का वो साथ देगा। ये वक्त आ रहा है इंशाअल्लाह। दर से हदीस आज मगरिब के बाद होगा, आप हजरात तशरीफ़ लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। नियत कर लें इंशाअल्लाह कि आज के बाद से अल्लाह को मनाना है, नमाज नहीं छोड़ना है, और अगर नहीं आ पा रहे अल्लाह से रोइए कि अल्लाह मुझसे क्या कसूर हो गया कि आपने मुझे अपने मस्जिद से भगा दिया, अपने घर से निकाल दिया है, अल्लाह मुझे अपने घर का मेहमान बना लीजिए। जिसको अल्लाह अपने घर का मेहमान बना ले, याद रखें कि वो अल्लाह और उसके रसूल का प्यारा बन गया, दुनिया का दुलारा बन गया, आखिरत के अंदर अल्लाह के फरिश्तों का महबूब बन गया। और जो अल्लाह और उसके रसूल का धुतकारा हो गया, मर्दूद हो गया, चाहे कितना भी पैसा आपके पास हो, कितनी गाड़ियां आपके सामने खड़ी रहती हों, लोग सलाम ठोकते हों, याद रखें जिस दिन आंख बंद होगी, ये सारी गाड़ियां, सारे पैसे, सारे मालो दौलत छूट जाएंगे, सिर्फ आमाल साथ जाएंगे। अल्लाह को मना लें, अभी वक्त है, कबल इसके कि तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाए, फिर हम अल्लाह से तौबा भी करना चाहें फिरौन की तरह, तो अल्लाह तौबा कबूल नहीं करेगा। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमावे, अल्लाह हम सबको अपना फरमाबरदार बना ले, हम सबको अल्लाह अपना महबूब बना ले। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।